ठीक है गाइस, तो हम आ गए हैं एक और नए एपिसोड पे हिटमैन 2 के। तो कल एक एपिसोड नहीं हो पाया था, मतलब इसके पहले एक दिन थोड़ा मतलब फॉल्ट आया जो मतलब हॉल्ट है क्योंकि वो मेरा फॉल्ट है। एनीवेज दैट वाज अ वेरी बैड राइमिंग आई नो। तो अब हम करेंगे कंटिन्यू फिर से हमारी हिटमैन 2 की स्टोरी। तो लास्ट मिशन बहुत ही ईजी गया था जिसमें हम बन गए थे, मतलब ईजी लाइक बहुत ऐसा लंबा घूम के जाना पड़ा, लाइक हम टेडी वगैरह बनी वगैरह बन गए थे और उसके बाद वो बाप बेटी को मारना था और तब हमें पता चला कि देखते क्या पता चला, मैं नहीं बोलूँगा, मतलब लेट्स गो है ना। सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम लेट्स बिगिन। डेड एंड्स the sickness, not the symptom. And I have just the tool for the job. Right. The Burnwood woman. Eric Soders warned you about her, didn't he? The Crusader. I can handle Miss Burnwood. Everyone hates power until you offer them some. You ought to know. ICA speaks the enemy's language. We need them. And once we don't, we'll cross that bridge when we get there. Fact remains, we are shadow boxing. We need to know who we are up against. I was getting to that. His name is Lucas Gray, the late Mr. Cobb's head of security. Cobb was ground zero, first of our operatives to die. It had to be one of his staff, someone with military training and access to the plane. Grasping at straws. Gray is a mercenary, a veteran of every backwater tragedy you've ever ignored on the 5 o'clock news. Chechnya, Sierra Leone, the list goes on, but before 89, nothing. No records of any kind. Now come on. CIA, KGB, plenty of spies went dark. After the curtain was lifted, I cast a very wide net. Lucas Gray simply does not exist. If you're all quite done wetting yourselves with excitement, I couldn't give two shits where he came from. I only want to know one thing. How does he know about us? Lucas Gray तो हमारा बचपन का दोस्त है। This hearts and flowers crap will get us both killed. Can't you see? Your so-called friend is working for them now. He's not the man you knew. This is his fight too, Olivia. Even if he doesn't realize it. Like it or not, 47 is our last and only lead on the partners. He needs to remember. He's coming for us. And unlike you, he won't hesitate. Just get me inside. Rika, I need a favor. ये रशियन वर्ड्स है, मतलब रशियन नेम है कुछ तो। और ये जो बंदा है, मतलब जो हमारा दोस्त है बचपन का, ये हमें याद दिलाना चाहता है बचपन में हमारे साथ क्या हुआ है, ताकि हम वो जो प्रोविडेंट नाम का जो पूरा है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, उसे मार सकें। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम गाइज, हम जा रहे अगली एपिसोड की तरफ। जस्ट वन सेक, मैं थोड़ा कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ क्योंकि FPS काउंटर यहाँ पे है, FPS काउंटर मुझे नहीं चाहिए और हमने FPS काउंटर निकाला है। सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम सब्सक्राइब कर दो गाइस और लेट्स गो। गुड मॉर्निंग 47, आवर प्रोविडेंस कांटेक्ट हैज शेयर्ड द आइडेंटिटी ऑफ द शैडो क्लाइंट, अ फॉर्मर मर्सनरी एंड बॉडीगार्ड बाय द नेम ऑफ लुकास ग्रे।
His past is a black void, but our analysts are digging deep. Meanwhile, we've had a breakthrough of our own. Comparing the malicious attack patterns with global shipping and transportation routes, we've figured out how Mr. Gray and his paramilitaries move around the world undetected. They're using the distribution network of the Delgado Cartel, Colombia's biggest drug manufacturer. Clearly, Gray must have struck a deal with the Delgados. Consequently, if we can cripple the cartel, we can severely limit the malicious strike range. But to do so, we need to slay a three-headed serpent. Sociopathic cartel head Rico Delgado and his two closest lieutenants, PR guru Andrea Martinez and savant chemist Jorge Franco. With equal parts guts and guile, Rico Delgado runs a thriving billion-dollar criminal empire. The word is, the brutal and volatile cartel head is hell-bent on becoming the number one drug lord in the world. To achieve this, Martinez, a childhood friend of Delgado's, has been buttering up state leaders and decision-makers, paving the way for an expansion of the Delgado logistics network, while the brilliant but aloof and antisocial Franco has been hard at work developing a new type of super cocaine. So, three of Colombia's most infamous crime lords inhabiting a decidedly hostile environment. I will leave you to prepare. तो हमारे इस बार के टारगेट्स थोड़े हाई, मतलब थोड़ा ड्रग लॉर्ड्स बोल सकते हैं हम, कार्टेल के लीडर बोल सकते हैं, और उसके दो लेफ्टिनेंट्स. तो ये लेफ्टिनेंट्स को हमें मारना है और ये ड्रग लॉर्ड को. ठीक है, तो हम जाएंगे हर वक्त की प्लानिंग के साथ और हम कुछ स्मगल नहीं कर सकते. ओके ओके ओके, मिशन स्टोरीज देखते हैं. हार्ट ऑफ स्टोन, सबमर्ज्ड डेडली आर्ट, हाफ पैक्ड, बैकपैकर, अनडाइंग लव, गैलोड ग्राउंड. हर वक्त की तरह फर्स्ट मिशन. और विदाउट वेस्टिंग मच टाइम गाइस, सब्सक्राइब कर दो क्योंकि बहुत गेम्स आने वाले हैं. एंड लेट्स बिगिन. Welcome to Colombia 47. The remote village of Santa Fortuna awaits you deep inside the Colombian rainforest. An iron-fisted Delgado cartel rules over the village and its surroundings. Security around Santa Fortuna and the closed-off cartel compound is extremely tight. Armed sicarios patrol the streets of the village, ready to enforce harsh punishments to those who do not comply. Rumors persist of hidden transportation cave systems connecting the village, the cartel compound, and the hidden coca fields beyond. It is a rare occurrence to have all three cartel leaders present in the village at the same time. Expect that all targets are protected by scrupulous killers, armed with automatic weapons. Rico Delgado inhabits his fortified mansion on the outskirts of the village, while Andrea Martinez can be found in her village office or around Santa Fortuna itself. And Jorge Franco is engaged in development of a new drug in his field laboratory. Happy hunting, 47. ठीक है, तो तीन टारगेट, तीन अलग-अलग डायरेक्शन. सही है, तो हम जाएंगे पहली स्टोरी की तरफ. लेट्स गो. पहली स्टोरी, अरे भाई अंदर है क्या पहली स्टोरी? नहीं नहीं नहीं, अंदर नहीं. डर गया ना मैं, मतलब अंदर होती तो इशू हो जाते, अंदर कैसे जाएंगे हम? ये क्या है? एक स्टोरी तो रिवील हो गई है. सॉरी, यहाँ पे कुछ तो है, मतलब ओके हम जाएंगे ऊपर, देखेंगे उस साइड से जाके, देखते हैं मतलब ऊपर कुछ है क्या. यहाँ पे एक और स्टोरी रिवील हो रही है. तो हम वेट करेंगे. So, a drug dealer from Sapienza has been testing a new method for smuggling Delgado brand cocaine into Europe. दो स्टोरीज मिल गए हैं हमें, तो हम पहली वाली से पहले कंटिन्यू करेंगे. लेट्स गो.
वहाँ से रोड होगा, लेट से मतलब रोड होगा बाहर जाने के लिए, मतलब मैप में तो दिख रहा है। ओके ये बाहर नहीं जा रहा लेकिन कहीं और जा रहा है। अरे यार बाहर जाने के लिए रोड तो होना चाहिए यार, मतलब ऐसा कैसे चलेगा। वो रोड वहाँ पे दिखा रहा है लेकिन वहाँ पे हाँ, अरे क्या आदमी यार मैं। ठीक है गाइस, तो हमें रोड मिल गया है ऊपर जाने का। अच्छा ओके, नहीं ओके, अंदर नहीं जा सकते हम। ओके ऐसी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बंदा है, यहाँ पे छुपाने की जगह है क्या? हाँ ये रही छुपाने की जगह, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं यहाँ पे एक ईंट उठाऊंगा और इनके कपड़े लेने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। अब तो मुझे सबसे पहले तो इसको नॉक करना पड़ेगा। ये बस नॉक हुआ है, कोई बात नहीं, ये बस नॉक हुआ है, ये मरा नहीं है, सो नॉट्स अ बिग डील। अब हमारे पास चाहिए कॉइन, और कॉइन से मैं बुलाऊंगा इस बंदे को यहाँ पे। इसमें से कोई बंदा इधर आएगा और देखते, मतलब लेट्स होप कि ये बंदा यहाँ पे आके वापस जब मुड़ेगा तब हमें हम उसे ये जो अभी कर रहे ये करेंगे। ठीक है, तो ये बंदा गया है गाइस और हम इसे डालेंगे वापस, मतलब वापस लाइक जहाँ पे ये यहाँ पे इधर एक और बंदा है उसको उसके साथ, तो ये दोनों मतलब साथ में मिलके सोएंगे यहाँ पे। बॉडी अभी तक तो विजिबल नहीं है तो इतनी कोई इश्यू नहीं है। गन मिल गई है हमें, लेट्स होप हमने साइलेंट अपनी, हाँ ठीक है आई सी अभी तक ड्रॉप नहीं की तो कोई इशू नहीं है। हम जा रहे हैं अंदर। मिसिंग रेंज, ठीक है तो अब हमें रेंज ढूंढनी है। तो रेंज ढूंढने तक गाइस फास्ट फॉरवर्ड। बट गाइस सो इशू ऐसा हुआ है कि हमें अभी तक रेंज नहीं मिली, लेकिन हम रेंज ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आए हैं। ये बंदा है टैटू आर्टिस्ट, हमने एक अलग स्टोरी फॉलो की है तो एक अलग स्टोरी हम जाएंगे, मतलब अगर वो स्टोरी फॉलो करते करते अगर हमें रेंज मिल गया तो वेल एंड गुड है। सो हम वेट करेंगे इस बंदे का। तो ये बंदा कुछ तो बात करने वाला है इस पे, अभी अभी फ़ोन पे बात कर रहा था, हम अगर दूर नहीं गए होते तो इशू नहीं होता। Mate, I'm telling you, I've been in some crazy shit before, but this takes the cake. You know where I'm supposed to be right now? The Delgado Mansion. Just knock on the front gate, they said. And then what? Walk in and tattoo the world's most notorious cartel boss. I can see how that's not easy. I heard he killed... So, P-Power, celebrity tattooist of Tattoo Tom. Just for fun. Disguise yourself as the tattooist. ठीक है तो हमें उसके कपड़े पहनने हैं टैटू के, मतलब ये टैटूइस्ट की टैटू, क्या बोल रहा हूँ मैं। तो गाइज फास्ट फॉरवर्ड जब तक मैं इसके कपड़े पहन लूँ। सो गाइज हमने पॉइजन लिया है और अब हम वो बंदे को डिस्ट्रैक्ट करके ये बंगाली है, इसका बिल्कुल आवाज अभी बंगाली आया था। तो मुझे इस बंदे के बियर में डालना है जहर। ठीक है किसी ने देखा नहीं है, अब ये बंदा जब जहर पिएगा तो अब ये बंदा जब जहर पिएगा तो वो जाएगा सीधा बाथरूम जहाँ पे हम उसका वेट कर रहे होंगे।
तो हमें ने बाथरूम देख के रखा है, और बाथरूम है इस साइड जहाँ पे मुझे जहर मिला। इसके पीछे है बाथरूम, ये रहा बाथरूम। ये बंदे को हो रहा है तपलीक हो रहा है भाई को। ये जाएगा बाथरूम और अब करेगा ये उल्टी, या उल्टी या। और हम लेंगे इसको, तो हमने टैटू गाय के जैसे डिसगाइज तो कर लिया है। यहाँ पे हम कहेंगे सेफ, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। मतलब अभी तक तो तुमने देखा नहीं कुछ भी हो, लेकिन बहुत कुछ हो गया गाइज। मतलब मैं हर बार सेव रिसेट किया था और कट किया था वीडियो, सो यू रियली डोंट नो कि सेव का कितना मतलब, यू नो। तो इस गाय को हमने कर दिया है डंप, इसका कुछ गिरा तो नहीं है। और अब हम जाएंगे वो बंदे के पास। यहाँ से रोड है, हाँ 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 लग तो रहा है यहाँ से ही रोड है। इशू है ये, ओके। तो इलीगल आइटम है किचन नाइफ, ये गन जो मेरे कोई काम की नहीं है, तो इसे रखने के लिए एक जगह ढूंढनी पड़ेगी, वो इशू है। ऑलराइट, तो ओके, यहाँ पे कैमरा जो हमें देख सकता है, तो मैं यहाँ पे गन डालूँगा मेरी जो है ICA-19, और हमारी बारटोली, और उसके बाद है किचन नाइफ। तो अभी हमारे पास हथियार है वो भी बस फाइबर वायर, और अब हम जा रहे हैं लायंस डेन में। Entering the Lion's Den, 47. Tread carefully. Practically everyone here is dangerous, not least Rico Delgado himself. ठीक है, ये डेंजरस हो सकता है क्योंकि हर बंदा यहाँ पे खतरनाक है, और हम इनके बॉस को मारने के लिए आए। मतलब कोई मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकता। Ended up looking like a damn chupacabra. When my brother-in-law saw the tattoo, he went down to the guy's house. Shot him dead. Which was hit up because he was the only one this around. Oh, मुझे लगा वो अपनी ये। That is Catalina Delgado, wife to Rico Delgado for the past 11 years. I've got my ex-girlfriend Margarita's name tattooed. ये रिको की वाइफ है? A great moment. I cherish the memory to this day. Kya? See. So, Rico has this tattoo on his neck, and he insists it's supposed to be based on the token. I'm not a fool, Mr. Powers. My nose never looked like that, not even before the operation. And sure, I've had a few ticks done here and there, but nothing as lasting as that. I want you to make it look like me, not some young skank. I'll do my very best, Mrs. Delgado. Ah, oh, Chico. Let me just grab a quick selfie with you, all right? Selfie lena padega? Sure, why not? Bayar. Yay! Just look this way. Achi. Oh, que si. Wow, qué
This is great. ये वाइफ है, मुझे अभी भी भरोसा नहीं रिको पे। चल कोई बोल नहीं सकते, मतलब ये वैसे भी कार्टेल का ड्रग, मतलब कार्टेल का लीडर है। सो ये नाउ टू लीव योर मार्क ऑन मिस्टर डेलगाडो। सो दिस इज द फेमस पी पावर, टैटू आर्टिस्ट टू द स्टार्स। यू डोंट एग्जैक्टली लुक लाइक यू डू ऑन टीवी, डू समथिंग डिफरेंट। Carino, don't insult our guest. He's obviously not been sitting in a stylist chair today, but this is Pea Power. Who else could it be? Well, what about those cheekbones? The guy on TV didn't have cheekbones like that. Hey, Rico, enough. You know they fix all that in post-production. Just let the man work. Okay, fine. Whatever you say. तेरा दिमाग तो अच्छा था भाई, लेकिन तेरी बीवी ने तेको खराब कर दिया। हम कुछ बोल नहीं सकते अब। Okay, I'm ready. Let's get this thing fixed. ठीक है, तो इसके पहले हम करेंगे सेव। Cat, I swear to God. Oh, stop being so grumpy, Nico. Can't you just go do that somewhere else? तो हम स्टार्टिंग में तो बस टैटू ही बनाएंगे। You need to keep still, Mr. Delgado. I wouldn't want to stab you by accident. You heard the man, Catalina. Leave us now. ठीक है। फुल आग लगा रहा अपना बंदा, मतलब हिटमैन। तो BFF. Relax, Jose. We're fine. Jose. Stranger Rico. I don't like his face. You're taking it too far, Jose. No guns. No. I'm not willing to take any risk here, Jefe. So what are we waiting for, huh? I'm here, I'm ready. Get on with it. Hey, Jose, I need you to leave us alone now. You're too wound up right now. You understand? All right, boss, all right. But I'll be back in a little while if I don't hear from you the way you want. Oh, finally. Some peace and quiet. Can I finish my work now? Do what you do best, man. You got it. अपन सबसे बेस्ट क्या करते हैं, किल, वही करने वाले। मां कसम, मेरे को लगा रिको डेलगाडो हैज बीन एलिमिनेटेड। नाइसली डन। मिसिंग कॉम्बिनेशंस फॉर रिको डेलगाडो सेफ। ये कॉम्बिनेशन कहाँ मिलेंगे? ठीक है, तो मैंने जैसे सुना था तो ये बंदा फिर से आ सकता है, तो हम वेट करेंगे इसका, मतलब देखते हैं ये आएगा कि नहीं। तब तक के लिए फास्ट फॉरवर्ड। राइट गाइस, तो ये बंदा आ गया है जैसे कि हमें लगा था, लेकिन हम अब इसको मार नहीं सकते क्योंकि वो आते ही चिल्लाया है, उसको समझ गया है कि डेलगाडो डेड है और हमें टाइम भी नहीं मिला ये बॉडी निकालने का। तो हम बस यहाँ पर वेट करेंगे ये जाने तक, क्योंकि अगर हम अभी निकले तो हमें पहचान सकता है, सो वो इशू हो सकता है। सो लेट्स जस्ट वेट हियर, और जब शांत होने का वेट करेंगे हम। ओके, अलार्म बज गया है, ये बंदा अब हमें पहचान नहीं सकता क्योंकि इसके ऊपर वो रेड डॉट नहीं है, तो हम पे तो कोई डाउट नहीं है, तो हम यहाँ से इजीली निकल सकते हैं आई गेस। तो तब तक के लिए हम स्टार्ट करेंगे अगली स्टोरी, जो हम बोलेंगे अंडाइन लव, क्योंकि लव में हम पहले भी एक बार हम एक बंदी को मार चुके हैं, मतलब वो था ना, वो अंडरग्राउंड जाना था और एवरीथिंग, मतलब हम डायरेक्ट निकल रहे हैं, किसी को डाउट भी नहीं आ रहा हम पे थोड़ा भी। ये सही है, तो यहाँ पे मुझे कुछ दिख नहीं रहा है जिससे हमें
मिशन स्टोरी स्टार्ट होगी। तो दिखने तक मतलब ये सब सिचुएशन नॉर्मल होने तक गाइस फास्ट फॉरवर्ड। राइट गाइस, सो ये बंदे यहाँ पे बात करने लग गए हैं। तो हाँ, यहाँ पे एक ओल्ड कपल है, ये सही है, ये हमारे काम आ सकता है। अभी ये दरवाजा तो अभी बंद था ना। शिट बे, अब अंदर जाने के इशू हो गए। देखते हैं अंदर जाने का कोई तो रोड होगा। ठीक है, लेट्स होप ये यहाँ पे कोई एरिया मतलब जो ये नहीं होगा, क्या बोलते उसे, रिस्ट्रिक्टेड। और जैसे कि मुझे लग रहा था कि एरिया रिस्ट्रिक्टेड नहीं होगा, और एरिया रिस्ट्रिक्टेड है। और यहाँ पे बहुत सारे बंदे, लुक एट द गार्ड दैट स्टोल। और यहाँ पे मैं सेव करूँगा क्योंकि ये इशू है। ओके, तो हमने मारा तो है इसे, लेकिन लेट्स होप उसने देखा नहीं है, क्योंकि अगर उसने देखा तो पक्का लग गया हमारे। जा बेटा पीछे जा, प्लीज पीछे जा। ठीक है, कपड़े पहन लिए हमने इसके। अब बस इशू ऐसा है कि इसको किधर कहाँ तो छुपाना पड़ेगा। अगर हमने इसको नहीं छुपाया तो ये दिख जाएगा, और ये ऐसे भी दिख रहा है शायद। थोड़ा पीछे आ जाए यार। ठीक है, सो गाइज यहाँ पे हम करेंगे सेव, क्योंकि बहुत हार्ड लोकेशन थी है, और लेट्स होप यहाँ पे हमें कोई पहचान नहीं पाएगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे बंदे जो हमें पहचान सकते हैं। हमारे पास की कार्ड नहीं है, और ये बंदा जा रहा है अब कहाँ, बाथरूम में? नहीं नहीं नहीं, अब ये हेरोइन मारेगा। और हमारे पास है उजी, किचन नाइफ उठा लिया है हमने, मतलब मैं इसको पूछ सकता। और यहाँ पे अगर हमें जहर मिल गया तो हम जहर भी डाल सकते हैं, ये सही बात है। एक और मीटी बोन मिल गया है, पता नहीं क्यों। ठीक है, हमने वो डिस्ट्रैक्शन तो किया है। अब आएगा कोई तो गार्ड, मतलब शेफ वगैरह आ सकता है, जिस जो हमें उसके कपड़े देगा। शेफ, नाइस। लेट्स होप शेफ को कोई पहचानता नहीं होगा। एक बंदा पहचानता है और सामने ही है, सही है। तो वो एक बंदे को भी ले लेंगे, क्या इशू है ना। आ जा बेटे, तब तक ये मेंशन गार्ड के कपड़े पहन, क्योंकि वो पहचान नहीं सकता तेरे को। अच्छा पहचान सकता है? नहीं पहचान सकता, वही तो बोल रहा मैं। तू भी जा, ठीक
और यहाँ पे हमने किए हैं दो हत्याएं। और अब हम वेट करेंगे शेफ भाई का। यहाँ पे जहर तो नहीं है, तो जहर के इशू हो सकते हैं। ये लंगड़ा तो आ रहा है, इसके पैर तोड़े थे ना वो इसने। तो हमारे पास है कोकोनट और हम कोकोनट से फोड़ेंगे इसका सर। चल बेटे, ओके ये फूल हो गया है। लेट्स होप कोई पकड़ा नहीं जाएगा। मेंशन गार्ड के कपड़े कहाँ है? ओके मिल गए हैं मेंशन गार्ड के कपड़े, और लव लेटर भी हमें मिल गया है। और गन भी मिल गई है, ठीक है। डिलीवर लव लेटर टू मार्टिनेज कंपाउंड। ओके ये थोड़ा दूर जाना पड़ेगा। जो जो उठा सकते वो सब उठा रहे हम लोग। चाहे आप पॉइजन नहीं कर सकते। ओके जाना किधर है? एक मिनट मैं मैप देखूंगा। जाना किधर है भाई? यहाँ पे जॉर्ज फ्रैंको है और ये है मार्टिनेज और हम है यहाँ पे, ठीक है। तो ये घर से बाहर जाना है हमें, ठीक है। बाहर जाने का रोड मिल गया है पीछे। अच्छा ओके ये, अरे भाई अरे भाई अरे भाई, बच गए बच गए बच गए। अरे यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो हमें पहचान सकते हैं। माँ कसम ये लग सकता है हमारा, लेकिन हम फिर भी ट्राई करेंगे जाने का। अभी क्या लोग रुके बे छी। तो हम जा रहे वापस। भाई साहब को तो मार दिया है, कोई इशू नहीं है। अब हम लेंगे हमारी गन जो हमने यहाँ पे ड्रॉप किया था। और अब हम है फिर से क्लियर में। तो गाइस प्लीज़ बताओ कि कैसा लगा अभी तक का हमारा सफ़र जो हमने अभी तक किया है। मतलब ये मिशन थोड़ा हार्ड जा रहा है और लंबा भी जा रहा है, पता नहीं यार मतलब क्यों। मिशन के बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ है और हम भागते ही जा रहे हैं, सो ज़्यादा कोई बात नहीं है। अरे वो बंदा देख सकते थे, मैं पे करूँगा सेफ। Let me see that. Is that from Hector? I wouldn't know anything about that. Well, let me enlighten you. Hector Delgado and Andrea Martinez were an item once. Explosive and deadly. Things did not end well between them. He wants them to get back together. She wants them to go to hell. She's not accepting letters or gifts or anything from him. And neither am I. You put it on her desk yourself if it's so important to you. ये सही है, तो मैं डालूंगा उसके डेस्क पे क्योंकि मुझे इम्पोर्टेंट है वो। अरे भाई ये क्या कर रहा ऊपर इधर। ना हमें रेंच मिला ना हमें स्क्रू ड्राइवर मिला, बस हम जा रहे हैं चलते चलते ब्रूट फोर्स यूज़ करते हुए। ये एक और रोड ऊपर जाने का। हाँ ठीक है हम ये भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वो हमें यहाँ से भी देख सकता है, तो मैं यहाँ पे करूँगा सेव। हम बहुत सारा सेव कर रहे हैं।
और मैं घुस गया हूँ अंदर। Well done, 47. This should be good. अब होप सो मार्टिनेज यहाँ पे आएंगी और देखेंगे कि क्या चल रहा है उसका। मैं यहाँ पे ब्लेंड इन नहीं हो सकता क्या? अच्छा ये देख रहा है, तो मैं वेट करूँगा यहाँ पे। मार्टिनेज कहाँ है? तो मार्टिनेज आने तक वेट करेंगे गाइस, तब तक के लिए फास्ट फॉरवर्ड। राइट गाइस, सो मार्टिनेज आ गई है और वो लेटर किसी भी वक्त देख सकती है, तो अब हम चेक करेंगे कि क्या होगा उसका रिएक्शन और क्या होगा हमारा एक्शन। बहुत गंदा घटिया जोक था, मुझे बिल्कुल भी पता नहीं हमें इसे कैसे मारना है, इसलिए मैं यहाँ पे सेव करूँगा, क्योंकि जो मैं अभी करने वाला हूँ वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये जा रही है बाहर। ओके, दिस माइट प्रूव गुड। नीचे अगर मैंने इसको फेंक दिया, romantic fool. I had no idea you still felt this way. Maybe has he really changed? One thing to say all these things, these wonderful things. Another is to have actually changed. We did have some good times, Hector, it's true. बहुत प्यार आ रहा है उसका। Just too dangerous. A loose cannon. I can't trust you to do right by me. And yet I do feel some of those old emotions as well. No. No, I can't do this. ठीक है। ना बोली। ना बोली कैसे ना बोली तू? तू ना बोली कैसे? हमारे हेक्टर भाई को तू ना बोली कैसे? यही तेरी सजा है। ना बोलने का ही नहीं था। हेक्टर भाई है वो हमारे। ओके, ये बंदा मुझे देख सकता है, तो हम कैमरे की फुटेज तो डिलीट नहीं कर पाए, तो अब हम जाएंगे अगले ऑब्जेक्टिव की तरफ, जो कि है यहाँ। ठीक है, तो हम जाएंगे अगली स्टोरी की तरफ गाइस। बची है बैकपैकर, बाकी के सारे स्टोरीज ख़त्म हो गए बस। ओके, ये दो है, हाफ पैक्ड और बैकपैकर। मैं चूज करूँगा हाफ पैक्ड। Yes, it comes with the territory, but you're very ripped, sir. तो हम जा रहे हैं फिर से अंदर, तो तब तक के लिए फास्ट फॉरवर्ड गाइस। ओके गाइस, तो हम आ गए हैं अंदर और मैं भागते भागते जा रहा हूँ, मुझे थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। और हम जा रहे हैं दूसरी तरफ, जो है थोड़ा दूर, जहाँ पे मोस्टली सारा कार्टेल चलता है, और यहाँ पे है वीड फार्म। तो हमें पूरा छुपके जाना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग सारे के सारे पहचान सकते हैं। हाँ, ये सारे लोग हमें पहचान सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे अलाउड नहीं है। यहाँ पे मशेट है, नाइस, दूर से ही मारेंगे, है ना? और वो बंदा अकेला घूम रहा है वहाँ पे। हम आ गए हैं यहाँ पे, जहाँ पे हमें इनकी बातें सुननी है, तो हम सुनेंगे बातें, क्या बोलेंगे भाई लोग। It sounds like the Delgado. ठीक है, find the missing circuit board. अब वो कहाँ पे मिलेगा? ओके, ये थोड़ा दूर लग रहा है। हमें यहाँ से जाना पड़ेगा। ओके, तो हम बहुत छुपके जा रहे हैं, जहाँ पे जा रहे हैं मुझे बिल्कुल पता नहीं हम कहाँ पे पहुँचेंगे, लेकिन
हम बस जाते रहे जा रहे जा रहे जा रहे, और ये मिल गया हमें बॉक्स, लेकिन इसको लू कैसे? एप्रिकट एप्रिकट, इतने सारे एप्रिकट, मैं भी इस बॉक्स को घिराना है एप्रिकट से। हाँ बिल्कुल, इसलिए तो इतने सारे दिए हैं ना। तो हमने ये बॉक्स तो उठा लिया है, ड्रॉप डाउन, ओके। इस बॉक्स में क्या है? पिकअप सर्किट बोर्ड, लोकेट द कोकेन मशीन। अब ये मशीन कहाँ पे मिलेगी? यहाँ पे वो दो बंदे उनका इशू हो सकता है। नहीं है, नहीं है, ओके बच गए। तो हम जा रहे हैं अब वो कोकेन मशीन के पास जिसके बारे में वो लोग बात कर रहे थे। पिकअप लिटल फ्रॉग, अच्छा मीट, अगर मैंने इधर मीट डाला पूल में, या मैंने आगे इधर किधर डाला मीट, तो लिटिल फ्रॉग नहीं आ रहा। ओके कोई बात नहीं, तो हमें जाना है। तो गाइस ऑब्जेक्टिव तक पहुँचने के लिए, मतलब तब तक फर्स्ट यहाँ पे हमें लीगल फ्रॉग मिल गया है। अबे रुकना, मिल गया राइट गाइस, लीगल फ्रॉग मिल गया है, मतलब उसने पूरा फ्रॉग को लिया। अबे ठीक है, तो तब तक के लिए फास्ट फॉरवर्ड राइट गाइस। तो हम आ गए हैं वो कोकेन मशीन के पास जो है इस घर के अंदर। डिस्गाइज़ योरसेल्फ एज, अच्छा ये ट्रेसपासिंग है, ओके। तो मैं ये जनरेटर बंद करूँगा जिससे ये बंदा इधर आएगा और जिससे हमें उसका एड्रेस मिल सकता है, लेकिन इशू ऐसा है कि ये दो बंदे भी इधर आ रहे हैं। तो तब तक के लिए हम वेट करेंगे जब तक ये बंदा इधर आएगा, और लेट्स होप कि कोई देखेगा नहीं, क्योंकि ये बहुत ओपन में मार रहे हैं हम लोग इसको। तू आ जा मेरे क्लोज, चल। अभी सामने से एक बंदा आ रहा है, शिट। ठीक है, तो मेरे को सबसे पहले तो ये छुरी फेंकनी पड़ेगी, और अब वो बंदा मुझे पहचान सकता है। शिट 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 शिट, ये इशू हो सकता है। मैंने ये सर्किट बोर्ड डाल दिया है इधर। भाई अब ये क्या करेगा? मुझे थोड़ा टेंशन लग रहा है क्योंकि कुछ भी हो सकता है, मतलब ये जो मशीन हमने टैम्पर किया इससे क्या होगा मुझे बिल्कुल पता नहीं। तो ये हमें लीव करने के लिए बोल रहा है, तो दिस इज टाइम कि हम ये गार्ड का डिस्गाइज वापस ले लेंगे। और बहुत अच्छा सीन आने वाला है गाइस, सो जस्ट ये सीन देखिए, मतलब मुझे ऐसा अंदर से फीलिंग आ रहा है कि ये अंदर जाएगा। गया, बहुत गंदा था वो, मैं बहुत कोशिश किया वो भूलने की, लेकिन वो बहुत गंदा था।
नहीं हो सकता, मतलब बहुत ही गंदा था। मैं यहाँ पे मैप देखूँगा क्योंकि यहाँ पे पीछे एक रोड दिखा रहे वो कि वहाँ से हम निकल सकते हैं। तो रोड है यहाँ पे जो बहुत कोने में, ठीक है तो हम वहाँ से निकल सकते हैं। तो यहाँ से हमें लेना है राइट। छी बे, मतलब छी बहुत गंदा लगा मुझे वो, क्या बहुत गंदा मारा बे हमने उसे। यहाँ पे अलाउड नहीं किया हमें एंट्री। निकलो भाई निकलो। सो गाइस मैं फास्ट फॉरवर्ड करूँगा तब तक जब तक हम एग्जिट तक नहीं पहुँचते। बट गाइस सो एग्जिट हमारे सामने ही था और ये हेलीकॉप्टर हम लेके जा सकते हैं, मुझे ये पता नहीं था। सो हम जा रहे हेलीकॉप्टर लेके। सो लेट्स गो। ओके बहुत स्वैग से है और बहुत स्वैग से गया ये बंदा। सो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए सब्सक्राइब कर दो चैनल को क्योंकि बहुत गेम्स आने वाले हैं इसे और इससे भी बेहतर आ सकता है। सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम पीस।